बिन मौसम फिर हुई राजगढ़ में बारिश। मंडी में किसानों व्यापारी को गेहूं सहित अन्य उपज हुई गिली। सदापुर तहसील के राजगढ़ में आज बेमौसम अचानक से तेज बारिश होने से किसान की गेहूं की सहित अन्य उपज गिली हो गई। जानकारी के अनुसार सुबह से बादल छाने के बाद अचानक से तेज बारिश शुरू हो गई, जिससे मंडी में वो समर्थन मूल्य पर गेहूं बेचने आए किसानों की उपज गिली हो गई। वहीं मंडी में पड़ा व्यापारी का माल भी गीला हो गया। वहीं अचानक से हुई बारिश से किसान वर्ग तिरपाल से ट्रैक्टर को ढकते हुए नजर आए।